मरना जीना साथ है, खाना भीना साथ है, मरना जीना साथ है, सारी जिंदी ये दोस्ती, हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे जिन्दगी में दोस्त होना भी उतना ही ज़रूरी है, जितना चाय में चिनी और सब्जियों में नमक का होना ज़रूरी है पर क्या करें जनाब, आज कोई गस दुवाने में सच्चा दोस्त मिलना मुश्किल सा हो गया है, एग्री और नॉट जिस पर तुम आँख बंद करके भरोसा करोगे, वो ही तुमें जरहीले साम की तरह डसेगा, रुको रुको बताती हूँ जनाब, जो प्यार से बोले वो दोस्त नहीं होता, जरा संभल के दोस्ती करियेगा दोस्त वो नहीं जो तुमारी कामियाबी पर जले, दोस्त वो है जो तुमारे कामियाबी पर खुश रहे दोस्त वो नहीं जो तुम्हारे ना होने पर तुम्हारी बुराई करें दोस्त वो है जो तुम्हारे ना होने पर तुम्हारे लिए एक शब्द ना सुन सके दोस्त वो नहीं जो सिरफ सुख में साथ दे दोस्त वो है जो सुख के साथ साथ दुख में भी साथ दे दोस्त वो नहीं जो तुम्हें प्रॉब्लम आने पर अकेला छोड़ दे दोस्त वो है जो प्रॉब्लम आए तो पहले तुम्हारी प्रॉब्लम को सुन के हसे फिर ऐसे ऐसे तरकी बताए कि तुम अपने प्रॉब्लम ही भूल जाओ पर कुछ दोस्त वैसे भी होते हैं जो सामने से इतने मीठे से बात करेंगे फिर वो ही दोस्त उमारी बुराई हर जगा करेंगे आज कल दो लोग दोस्ती मतलब के लिए घरा करते हैं मतलब गया दोस्ती भी गई फिर तुम कौन? हम कौन? अरे इंशालला मैं खुश नसीब हूँ मेरी जिन्दगी में सचे दोस्त नसीब हुए है और कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जो मेरे सामने मीठे से बात करेंगे और मेरी ही बुराई दूसरों के साथ करेंगे God bless them अरे मतलबी लोगों के साथ भी दोस्ती जरूरी होती है क्योंकि जब वो जूड बोलते हैं और आपकी बुराई करते हैं तो मज़ा ही लगाता है एक शायरी दोस्तों के नाम दोस्ती एक वो एहसास होता है जो अनजान लोगों को भी पास लाता है जो साथ देव ही दोस कहलाता है वरना तो अपना साया भी साथ छोड़ जाता है